हाँ, आपको किस बात की तकलीफ थी और वेस्टिज के प्रोडक्ट से आपको क्या फ़ायदा हुआ? मेरे को शुगर था, ब्लड शुगर था। हाँ, मेरा हाई था थोड़ा सा, 200 वगैरह इतना था। उससे वो दवा लेने से 265 आपका हाँ शुगर लेवल था टू आज। सिक्सटी फाइव वगैरह 252 ऐसा था। अभी वो तो उनकी वेस्टिज का मेडिसिन लेने से मेरा शुगर डाउन हो गया। अच्छा। मेरी पैर बहुत सूजन थी, बहुत 1 साल तक सूजन थी, कम ही नहीं सूजन होती थी। हाँ, हाँ, वो सूजन मेरी कम हो गई है वेस्टिज के प्रोडक्ट से। वेस्टिज के प्रोडक्ट्स लेने से। ओके। मैं एक्टिव हो गई, मैं चल सकती हूँ अभी। अच्छा, आप चल सकते हो। चल पहले आप सकती 1 साल पहले चल नहीं सकते चल थे, नहीं लेकिन सकती वेस्टिज के थी, प्रोडक्ट से आप चल सकते हो। चल सकती हूँ। ओके। वेस्टिज लेने से मेरे को बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, वेस्टिज प्रोडक्ट सब अच्छे हैं। तो आपने कौन सा मेरी एक बार दांत का पेन था, हाँ। टीथ का पेन था, वो पेस्ट यूज करने से भी मेरा पेन चला गया। अच्छा, वेस्टिज के पेस्ट वेस्टिज से के आपके हाँ दांत के भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गए, सॉल्व दर्द हो गए। होते थे वो नहीं हाँ दर्द होते। हाँ ठीक है। मेरी बाल जाते थे बहुत, तो वेस्टिज का ही मैंने शैम्पू यूज़ किया, उससे भी अच्छा, बाल मेरे कम जाने लगे। ठीक। तो आपने कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किए वेस्टिज के? वेस्टिज के मैंने नीम, नीम, कैल्शियम नीम, कैल्शियम, और ग्लूकोजामाइन, ग्लूकोजामाइन, नोनी, नोनी, एलोवेरा, एलोवेरा, और स्लिम स्लिम क्या स्लिम कैप्सूल, फ्लैक्स ऑयल। फ्लैक्स ऑयल। ठीक है। और वो भी मैंने पेड़ के क्या, वो भी मैंने फुट बहुत पैच, फुट वो पैच। फूड पैच डिटॉक्स भी, फुट पैच फूड और पैच भी यूज़ किए, पूरा 2 बॉक्स यूज़ किए। ठीक है। और आपको एयर प्यूरीफायर का कैसा एयर एक्सपीरियंस रहा? प्यूरीफायर से तो मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम एयर ठंडक प्यूरीफायर की तरफ को लगती है घर में। प्यूरीफायर, एयर प्यूरीफायर से घर में एकदम ठंडक आ जाती है। एयर प्यूरीफायर से आपको घर में एकदम ठंडक आ जाती है, और खांसी नहीं रात को आती है। अच्छा, जो खांसी रात को आती थी ना, वो वो नहीं खांसी। आती है। अच्छा, मतलब आप रात को खिड़की दरवाजे खोल देते थे, आपको इतना नहीं, घुटन महसूस होता था, लेकिन शार्प के एयर प्यूरीफायर वेस्टिज के कंपनी द्वारा आपको मिला, जो जिससे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व सॉल्व हो हो गया। गया। ओके। आंटी को बोलने का। हाँ, आपको पहला वेस्टिज से पहले रात में आपको सफिकेशन जो होता था, सफोकेशन होता था। हाँ, सफोकेशन वो आप होता बोलो। था, और उसके रात बारे को में मेरे को कभी कभी सफोकेशन, फैन चालू है तो भी सफोकेशन होता था। मुझे एसी चाहिए चाहिए एसी करके ऐसा लगता था। लेकिन जब ये एयर प्यूरीफायर आया ना, हाँ, लिया है, तब से मेरे को नहीं इतना होता है। दरवाज़ा नहीं बंद रहेगा तो भी चलता है, एसी नहीं रहेगा तो भी चलता है। उससे बहुत फ़ायदा हो गया एयर और प्यूरीफायर से। आपको पहला जब सफोकेशन होता था उस टाइम पे आप क्या करते थे? कुछ नहीं, दरवाजा वगैरह खोल लगती थी, फैन चालू करती थी, बड़ा फैन करो और बड़ा फैन करो। दरवाजा खोल के, मतलब रात में 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे जब भी प्रॉब्लम होता था हाँ उस तो टाइम पे फैन, आपने फ़ैन चालू करके दरवाज़ा खोल के बैठना पड़ता था आपको। हाँ तो अच्छा। आपको एयर प्यूरीफायर लगभग कितना महीना हो गया यूज़ करके आपको? अभी 7-8 महीना हो गया ना, 6 हाँ, महीना 6 महीना छः हो गया, 6 ज़्यादा ही महीना, हो गया, ना। 6-7 महीना हो गया हो है। गया है। और जब से आप यूज़ कर रहे हो तब से आपको वो दरवाज़ा खोलने का नौबत नहीं आया है, नहीं, सफोकेशन नहीं होता है, नहीं होता है। नहीं होता। तो ठीक। आप वेस्टिज का जो फाउंडर है मिस्टर गौतम बाली सर, उसको आप क्या कहना चाहेंगे? उनको बहुत लॉट ऑफ थैंक्स। थैंक यू मैम, थैंक यू।